हेलो एवरीवन, अ वार्म वेलकम टू ऑल एट आवर यूट्यूब चैनल सी ए संसार। दिस इज नंदिता नांगिया फ्रॉम सी ए संसार एंड टुडे वी विल डिस्कस अबाउट सम टिप्स फॉर बैंक ब्रांच ऑडिटर्स फॉर डिटेक्शन ऑफ फ्रॉड्स। एंड फॉर दैट आई वुड लाइक टू वेलकम सीआईबी विवेक खुराना सर। फर्स्ट ऑफ ऑल सर, अ वार्म वेलकम टू यू एट आवर यूट्यूब चैनल सी ए संसार एंड थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग योर वैल्यूएबल टाइम टू अस। Before Vivek sir start his deliberation, I request you all that please subscribe to our YouTube channel CA Sansar and also press the bell icon so that you will receive all the notifications about our new videos and webinars. So sir, there are कुछ tips आप हमें बताएंगे, जैसे bank audit में जो fraud कैसे detect कर सकते हैं, is there any tool for, can you please guide us? Thank you very much Nandita ji for such a warm welcome and my sincere thanks to team CA Sansar for giving me once again opportunity on a different topic. Now it's the time for bank branch audit and most of our members are busy into the bank branch audit. And yes, you have rightly asked ki there are some tips how we can detect the bank branch audit. So there are lots of techniques are there. So I will give you something brief about the fraud, what's the fraud detection techniques. Even RBI had issued the early warning signals, which are the alerts for the banks branches. So they can also, even banks can also incorporate some early warning signals from where they can detect the fraud itself. तो उसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिटेल में वीडियो बनाया हुआ था रिगार्डिंग द जो आरबीआई ने इश्यू किया था सर्कुलर रिगार्डिंग द अर्ली वार्निंग सिग्नल्स एडब्ल्यूएस की कुछ अकाउंट्स को रेड फ्लैग्स किस किन सिचुएशंस में दीज आर अवेलेबल. तो बट और इवन हमने पीछे भी काफी डिटेल में डिस्कशन किया था और रिगार्डिंग द ऑडिट ऑफ एडवांसेस उसमें भी हमने डिस्कस किया था कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑडिट्स क्या क्या आपको चेक करना है. तो इनके ऊपर पूरा डिटेल में हमने डिस्कस किया हुआ है तो मैं उसको रिपीट नहीं करूंगा जो हमने ऑडिट ऑफ एडवांसेस में या अर्ली वार्निंग सिग्नल्स में इवन ऑडिट ऑफ डिपॉजिट्स में भी मैंने आपको बताया था रिगार्डिंग द डोरमेंट अकाउंट्स की जो जो प्रोबेबल फ्रॉड्स हैं इवन लफार में कैसे रिपोर्टिंग करनी है वो भी मैंने आपको बताया था. बट टुडे विल डिस्कस समथिंग अदर देन मीन्स उसके अलावा कुछ और जो फ्रॉड डिटेक्शन टेक्निक्स हैं या जो टिप्स हैं फॉर द ऑडिटर्स टू आइडेंटिफाई फ्रॉड्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वन डिस्क्लेमर इज देयर ऑल दीज आर माई पर्सनल व्यूज and can't be construed the views of the ICAI, CSNSR or any other person or any other authority. And please don't take it any legal advice, legal opinion, professional advice or the professional opinion. And the purpose of this video is to just spread knowledge, information, awareness and shall not be treated as solicitation in any manner or for any other purpose whatsoever. And please, my request to all of you, also go through the RBI notification, RBI circular, bank notification, ICAI guidance note. तो आप उसको cross check भी कर सकते हो. तो regarding the fraud, मैं इसके ऊपर detail में discuss नहीं करूँगा कि frauds होता क्या है. तो इसको different several statutes में define किया है. Like for example, Indian Contract Act 1872 में section 17 में defined है कि fraud है क्या. Then Companies Act 2013 में section 447 में defined है fraud है क्या. Then RBI, Reserve Bank of India ने भी defined किया है कि fraud है क्या. उसकी guidelines में उन्होंने बताया था कि क्या-क्या fraud है. Then जो हमारा एक standard of auditing है, जो ICAI, Institute of Chartered Accountant of India ने issue किया, उसमें भी defined किया है कि fraud है क्या. कि an intentional act by one or more individuals amongst management, those charged with governance, employees or third parties involving the use of deception to obtain an unjust illegal advantage. Then एक जो एसोसिएशन ऑफ सर्टिफाइड फ्रॉड एग्जामिनर्स हैं उन्होंने भी डिफाइन किया है कि फ्रॉड है क्या. फिर जो आरबीआई के मास्टर सर्कुलर्स हैं उसमें जो विलफुल डिफॉल्टर्स के ऊपर है 1 जुलाई 2015 के ऊपर एंड आफ्टर दैट एक और जो मास्टर डायरेक्शन थी 1 जुलाई 2016 के ऊपर रिगार्डिंग द फ्रॉड क्लासिफिकेशन एंड रिपोर्टिंग बाय द कमर्शियल बैंकिंग एंड सिलेक्टेड एफआईज. तो एक और चीज मैं आपको बता दूं जो पीछे अभी एक जो आरबीआई का सर्कुलर था जो
रिवाइज गाइडलाइंस थी उसमें भी मेंशन था, आपको अपने जो अपॉइंटमेंट लेटर में चेक करना चाहिए कि उसमें मेंशन है कि अगर 1 करोड़ से ज्यादा का फ्रॉड है तो यू हैव टू रिपोर्ट टू द आरबीआई। तो फर्स्ट थिंग यू मस्ट चेक द अपॉइंटमेंट लेटर, आरबीआई गाइडलाइंस, बैंक पॉलिसी क्या है उसको चेक करना है। देन तो फ्रॉड ऐसा नहीं है कि फ्रॉड कोई इवन इफ से 1 रुपीज, 1 करोड़, 5 करोड़, 100 करोड़, 1000 करोड़, स्कैम की बात नहीं कर रहा, मैं फ्रॉड की बात कर रहा हूँ। तो अगर फ्रॉड को देखें तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फ्रॉड जो बैंकिंग सिस्टम्स में है, किस किस टाइप्स की बैंकिंग सिस्टम है, फर्स्ट इज जो है अकाउंट ओपनिंग फ्रॉड। तो अकाउंट ओपनिंग फ्रॉड में कैसे होता है कि किसी डुप्लीकेट कोई केवाईसी डॉक्यूमेंट्स हैं वो लगा के किसी के मतलब आपने अकाउंट्स ओपन कर लिया, फिर उसके फ्रॉड लाइन चेक्स या वो डिपॉजिट करके, तो दैट यू हैव टू सी। दैट्स व्हाई जो केवाईसी एएमएलए आजकल आरबीआई ने करा हुआ, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। देन चेक स्किटिंग। तो चेक स्किटिंग में क्या है कि उसमें डिपॉजिटर क्या करता है, जो उसका टाइम रिक्वायर्ड फॉर चेक्स है जो उसमें टू क्लियर टू ऑब्टेन अनऑथराइज्ड लोन टू और विदाउट एनी इंटरेस्ट चार्ज, तो इसमें भी कुछ है वो हम डिस्कस करेंगे। देन चेक फ्रॉड। चेक फ्रॉड में क्या हो गया कि कैसे किसी दूसरे का नाम था चेक किसी और में डिपॉजिट हो गया, या फोर्स सिग्नेचर्स हैं किसी की, फोर्स सिग्नेचर्स के वो चेक्स क्लियर करवा लिए। देन काउंटरफिट सिक्योरिटीज, ये सारे सारे जो बैंकिंग सिस्टम्स में फ्रॉड्स हैं, डिजिटल फ्रॉड्स, लोन फ्रॉड, मनी लॉन्ड्रिंग फ्रॉड, एडवांस फीस फ्रॉड, लेटर ऑफ क्रेडिट, तो इसके ऊपर डिटेल डिस्कस नहीं करना, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ इस टाइप्स के फ्रॉड्स भी अवेलेबल हैं बैंकिंग सिस्टम में। हम जो डिस्कस जो हमारा पर्पस है रिगार्डिंग द फ्रॉड डिटेक्शन टेक्निक्स या टिप्स फॉर डिटेक्शन ऑफ फ्रॉड फॉर द बैंक ब्रांच ऑडिटर्स, तो उसके ऊपर हम डिस्कस करते हैं। तो ये जो अर्ली वार्निंग सिग्नल्स थे जो मैंने अभी आपको बताया, अलर्ट्स हैं बैंक्स के लिए कि अगर इन सिचुएशन में बैंक शुड अलर्ट और उस अकाउंट्स को रेड फ्लैग कर दे। तो उसमें ये जो सर्कुलर था July 1, 2016, इसके ऊपर जो 1 to 42 थे डिटेल में हमने डिस्कस किया था, आप चेक कर लेना, ये वीडियो मिल जाएगा अर्ली वार्निंग सिग्नल्स के ऊपर। तो इसमें आरबीआई आल्सो मेंशन कि बैंक आल्सो कैन इनकॉर्पोरेट, उसमें अपना कुछ और भी इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं इसके अलावा जो अर्ली वार्निंग सिग्नल्स हैं। देन रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ऑडिटर, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो एज ए बैंक ब्रांच ऑडिटर व्हाट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वी हैव टू गिव द ओपिनियन रिगार्डिंग द ट्रू एंड फेयर व्यू ऑफ द ब्रांच फाइनेंशियल्स। और हम कैसे ऑडिट करते हैं, एज पर द स्टैंडर्ड ऑफ ऑडिटिंग इश्यूड बाय द इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ इंडिया। तो दैट्स व्हाई मैंने जो अपने प्रीवियस वीडियोस में भी बोला है कि स्टैंडर्ड ऑफ ऑडिटिंग्स यू हैव टू फॉलो दैट, उसमें काफी सारे आपको स्टैंडर्ड ऑफ ऑडिटिंग मैंने बताए थे, आप ऑडिट प्लानिंग, ऑडिट प्रोग्राम, देन आपके MRL, ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, तो इसके अंदर काफी सारे आप चेक कर सकते हो वहां पे। एक और जो है SA 240 जो है आपका रिगार्डिंग द फ्रॉड्स के ऊपर जो ICAI ने इशू किया है स्टैंडर्ड ऑफ ऑडिटिंग में कि व्हाट्स द ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। तो ऑडिटर्स की क्या जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज पर SA 240 कि वो प्लान एंड परफॉर्म द ऑडिट टू ऑब्टेन रीजनेबल एश्योरेंस as to whether the financial statement taken as a whole are free of material misstatement, whether caused by error or fraud. Error or fraud में बस similar से different होता है कि वो error है वो unintentionally हो गई और जो fraud है वो आपका intentionally हो गया। तो उसमें specifically mentioned है whether caused by error or fraud. Then SA 240 require the auditors to perform procedure with the following objectives. उसमें क्या किया है कि identify and assess the risk of material misstatement in the financial statement due to fraud. कि as a auditor, bank branch auditor है, that's our duty, जो financial statement में जो material misstatements हैं, उसको check करना है कि क्या risk है उसमें, and then obtain sufficient or appropriate audit evidence about the assessed risk of material misstatement due to fraud through designing and implement appropriate response, and then third, respond appropriate to the identity or suspected fraud. This is as per SA 240. तो हम जो हमारे ICAI गाइडेंस नोट में मेंशन है कि आपका क्या प्रोसीजर होना चाहिए रिगार्डिंग द फ्रॉड, जिसके ऊपर अभी मैं लेटर ऑन में डिस्कस करता हूं, तो उसमें उन्होंने कहा है कि आपको सबसे पहले ब्रांच में चेक करना है व्हाट्स द इफेक्ट क्रेडिट मॉनिटरिंग सिस्टम है कि जो एडवांस पोर्टफोलियो है उसके लिए इफेक्टिव क्रेडिट मॉनिटरिंग है या नहीं है। देन व्हाट्स द इंटरनल सर्कुलर ऑफ द बैंक, उसकी आप डिमांड कर सकते हो क्या है उसकी। देन हिस्ट्री ऑफ द फ्रॉड्स इन द ब्रांच, कि आपको चेक करना है कि पीछे प्रीवियस ईयर में कोई फ्रॉड तो नहीं था, था तो क्या फ्रॉड था उसके ऊपर आप हिस्ट्री चेक करनी है। देन
अर्ली वार्निंग सिग्नल्स जो मैंने भी आपको बताया, जो अर्ली वार्निंग सिग्नल अलर्ट फॉर बैंक्स है, उसका ब्रांच कैसे फॉलो कर रही है कि एडुकेट सिस्टम है या नहीं है। फिर कुछ एजेंसीज होती हैं फॉर स्पेशल मॉनिटरिंग, उसमें कुछ अमाउंट्स होते हैं 250 करोड़ से अबो, तो उनकी रिपोर्ट्स है, अगर कुछ ब्रांच में इतने बड़े एडवांसेस हैं तो आपको उनकी रिपोर्ट चेक करनी है, रिव्यू करना है उसका क्या मैकेनिज्म है। देन रिव्यू रिपोर्ट, जो अर्ली बार आपको रिपोर्ट किसकी देखनी है, इंटरनल ऑडिट कोई हुआ है या कंकर्न ऑडिटर है, देन इंटरनल इंस्पेक्शन, रेवेन्यू ऑडिटर, सिस्टम ऑडिट, विजिलेंस, तो उसमें चेक करना है कि क्या रिपोर्टिंग थी रिगार्डिंग द फ्रॉड और फ्रॉड डिटेक्शन। एंड देन आपको चेक करना है कि कुछ जो फ्रॉड्स हैं वो रिपोर्ट हुए हैं या नहीं कंट्रोलिंग अथॉरिटी या विजिलेंस डिपार्टमेंट को ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर, उसका क्या स्टेटस है। कि अगर आपको लगता है कि कुछ फ्रॉड था, उसकी चेक करिए, आप पूछिए आपसे उससे बैंक मैनेजर से कि ड्यूरिंग द ईयर कोई फ्रॉड 22-23 में फ्रॉड था या नहीं था, था तो उसकी कोई रिपोर्टिंग हुई है या नहीं हुई है। देन उसको एग्जामिन करना है थ्रू द एंगल ऑफ द स्टाफ एंगल, और उसके अकॉर्डिंगली कि आपने क्या क्या एक्शन लिया है विजिलेंस को या कहाँ पे को सेल को रिपोर्ट किया, कहाँ का रिपोर्ट किया है, एंड ऑल दिस रिगार्डिंग दैट ऐसे रिपोर्ट टू लोकल पुलिस है या CBI है, उनको रिपोर्ट किया है, RBI वगैरह को, और कोई एडुकेट प्रोविजंस जो मैंने पीछे भी आपको बताया था, इन केस ऑफ फ्रॉड आपका सीधा सीधा लॉस एसेट्स में चला जाता है फ्रॉड के केसेस में अगर कोई एडवांस है आपका। देन रिपोर्टिंग ऑफ फ्रॉड इन LFR, LFR में रिपोर्टिंग एज ए ऑडिटर आपको कैसे करना है उसके ऊपर भी हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले जो है टिप्स जो हम बता रहे हो, मैं बता रहा हूँ आपको, एंड दीज लिस्ट आर ओनली इंडिकेटिव, मतलब कि इसके अलावा भी यू कैन फाइंड द फ्रॉड, क्योंकि देखो फ्रॉड जो होता है दिस इज नॉट बाई सिंगल पर्सन, बहुत रेयर चांसेस होते हैं, ये आपके कोई ना कोई हायर अथॉरिटीज होंगे साथ में, एक से ज्यादा लोग होंगे, देन ओनली दे कैन डू द फ्रॉड्स। तो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड आउट, बट येस इफ यू डू इट केयरफुली तो उसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो उसमें क्या है, सबसे पहला तो है कि आपको एक रूटीन में सबसे पहले आपको स्टाफ, जो स्टाफ से एक मीटिंग्स करके या इंडिविजुअली मीटिंग करके, वो कहते हैं ना हर स्टाफ में कोई ना कोई आपको मिल जाएगा डेफिनेटली, वो अपने आप ही पूरी डिटेल्स बता देगा कि यहाँ पे ये नहीं होता, यहाँ पे वो नहीं होता, एवरीथिंग, मतलब यू विल गेट इट आउट। तो यू हैव टू बी फ्रेंडली कि आपको एक बार चेक करना है फ्रेंड से और उससे स्टाफ से, तो उसको काफी हद तक आपको एक इंपॉर्टेंस इंफॉर्मेशन मिल जाएगी बैंक्स की। एंड सेकेंड थिंग इज रोटेशन ऑफ ड्यूटीज, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर भी आपको केयरफुल रहना है कि रोटेशन ऑफ ड्यूटीज, पीछे जो नीरव मोदी का केस था कि एक ही बंदा कई सालों से उसी के ऊपर काम कर रहा था, तो आपको चेक करना है कि एक पर्सन अगर कोई काम कर रहा है तो उसकी कुछ ट्रांजेक्शंस आपको एक रैंडम बेसिकली आप उसको चेक करनी है। देन अगर कोई स्टाफ लीव पे है तो उसके रिकॉर्ड्स अगर उसको चेक करना है कि कहीं उसका लीव, कोई लीव पे है तो जो उसका लॉग रिकॉर्ड्स होती है, मतलब उसको आप चेक करनी है कि जो उसकी जो उसके ID पासवर्ड है दैट शुड बी सस्पेंडेड, तो उसको चेक करना है कि कोई अगर लॉग के बाद भी उसका अकाउंट्स ओपन हो रहा है या उसमें रेंडमली आपको लॉग रिकॉर्ड चेक करना है। देन जो स्टाफ्स के अकाउंट्स हैं, आपको स्टाफ अकाउंट्स या उनके फैमिली मेंबर्स के अकाउंट है, उसको मैं ये नहीं कह रहा कुछ इश्यूज है, बट यस यू कैन चेक इट, अनयूजुअल ट्रांजेक्शन तो कुछ नहीं है कि एकदम से कुछ अकाउंट्स ओपन हो गए हो या फिर उसमें डिपॉजिट्स हैं या कुछ विड्रॉल्स हैं, तो केयरफुली यू कैन चेक दैट। उसमें स्टाफ एडवांसेस भी आ जाते हैं, तो जो कोई स्टाफ ने एडवांस ले रखा है उसमें क्या इंटरेस्ट है, उसको आप मास्टर डाटा से चेक कर सकते हो कि वेदर करेक्टली इंटरेस्ट मेंशन, डेट मेंशन है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, या जीरो रेट तो नहीं लगा रखा, उसमें इंटरेस्ट चार्ज हो रहा है नहीं हो रहा, दैट यू हैव टू चेक, दिस इज अ जनरल ऑब्जर्वेशन। देन वी विल कम अबाउट द टर्म लोन, फिर मैं कह रहा हूँ दीज आर द इंडिकेटिव लिस्ट, इसके ऊपर पूरा डिटेल में भी हमने डिस्कस किया था, जो वेबिनार किया था उसमें भी डिस्कस किया था, पीछे ऑडिट ऑफ एडवांसेस एक वीडियो है ऑडिट ऑफ एडवांसेस, उसमें पूरा डिटेल में डिस्कस किया हुआ है कि करंट ईयर के लास्ट ईयर के क्या है, उसको एक बार जरूर चेक कर लेना। बट एक थोड़ी सी जो लिस्ट है रिगार्डिंग द फ्रॉड्स की टर्म लोन के अकॉर्डिंगली, टर्म लोन में बहुत इशू नहीं मिलेंगे, सबसे ज्यादा इशू मिलेंगे आपको CC, उसमें हमने ऑडिट मेटेरियलिटी के ऊपर भी डिस्कस किया कि कितना परसेंट चेक करना है आपने, वो भी आप देख सकते हो। तो सबसे पहला जो है कि अगर कोई टर्म लोन है रिगार्डिंग द परचेज ऑफ मशीनरी अगेंस्ट LC वगैरह है PCDNC रिपोर्ट, तो उसको जो सप्लायर की रिपोर्ट्स हैं उसको आपने चेक करना है, मतलब उसने ब्रांच ने चेक करी है या नहीं कर रही, वेरीफाई करी है, तो दैट यू हैव टू सी। एंड देन अगर कोई डायरेक्ट परचेज है तो उस केस में भी आपने चेक करना है कि ब्रांच ने कुछ उसकी इंडिपेंडेंस इंक्वायरी करी है या नहीं करी। एंड देन जो डिसबर्समेंट है दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट,
चाहे व्हीकल लोन हो, हाउसिंग लोन हो, एजुकेशन लोन हो, या फिर जैसे आपका परचेज ऑफ मशीनरी टर्म लोन में है, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो रैंडमली आपने चेक करना है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह तो अभी मैं आऊंगा उसके ऊपर आपने चेक करना है, जो दैट्स द थिंग एंड यूज ऑफ फंड्स, कि कुछ आपको चेक करना है एंड यूज, कि आपने लोन तो लिया था परचेज ऑफ मशीनरी के लिए, पेमेंट कहीं और जा रही है, या फिर आपने लोन तो लिया था एजुकेशन के लिए और बंदा जा रहा है आपका कनाडा में पीआर के लिए, तो दैट यू हैव टू चेक एंड यूज, दिस इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देन आपको चेक करनी है जो विजिट रिपोर्ट्स हैं आपकी, जो ब्रांच मैनेजर को प्री सेंक्शन पोस्ट सेंक्शन की विजिट रिपोर्ट, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। एग्रीकल्चर में भी आपका होता है कि आपको विजिट रिपोर्ट टर्म लोन्स हैं तो, या फिर प्रोजेक्ट्स कोई हैं कि ब्रांच मैनेजर विजिट किया है या उसके बाद भी विजिट हुई है, क्या वायबिलिटी है, दैट यू हैव टू चेक, दैट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। देन लोन डॉक्यूमेंट्स, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको लोन डॉक्यूमेंट्स रैंडमली चेक करने हैं, अगर वो सीपी सेंटर में है तो वहां से भी चेक करने हैं, आपको जाके डिटेल बना के, ये नहीं कह सकते क्योंकि आपको लफार में भी डिटेल देनी है। अब कई केसेस में आपको मिलेगा, हमने भी चेक किया था कि उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, तो इट मीन्स हो सकता है वो कहीं पे उसके बेसिस पे कहीं और से लोन ना ले लियो, तो उसको आप पोटेंशियल फ्रॉड, पोटेंशियल रिस्क है, आप उसको फ्रॉड्स में डाल सकते हो उस डिटेल्स को, तो दैट यू हैव टू सी कि इंश्योरेंस है या नहीं है, सरसाई में रजिस्ट्रेशन है या नहीं है, कोई लीगल वेटिंग है, तो दैट्स इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट दैट यू हैव टू चेक। नहीं अवेलेबल तो डेफिनेटली आप उसको प्रोबेबल फ्रॉड्स में चेक कर सकते हो आफ्टर इंक्वायर, कि आप उससे पूछ सकते हो क्या है, इसलिए नो रीजनेबल आंसर तो आप उसको चेक कर सकते हो। देन इन केस ऑफ कैश क्रेडिट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उसमें आपको 100% कोई ना कोई चीज डेफिनेटली मिलेगी, आप चेक जरूर करना, बिलो इज द लिस्ट इज इंडिकेटिव है कि अगर आप आइडेंटिफाई करना है, तो सबसे पहले तो आपका जो सीसी वर्किंग कैपिटल या ओडी अकाउंट्स है, उसमें आपको चेक करना है कि आपने वो जो लोन लिया है, आपका सीसी लिमिट्स है आपकी, दिस इज फॉर द ट्रेड पर्पस, आपको किस लिए देते हैं वर्किंग कैपिटल या सीसी, उसको पूरा डिटेल में डिस्कस किया है, तो आपको जो चेक करना है जो कैश ट्रांजैक्शंस हैं, चाहे डिपॉजिट्स में है या विड्रॉल्स में है वहाँ पे आपके, तो उसको चेक करना है, दिस इज फॉर जनरल पर्पस, कि कहाँ से पेमेंट्स आ रही है आपकी उसके लिए, रिपेमेंट वगैरह, तो दैट ऑल्सो फ्रॉम द जेन्युइन रीजंस, और जेन्युइन उसमें से आप चेक करना है उसकी। एंड देन जो हम मोस्टली आपको बैंक मैनेजर कहेगा, सर इसकी तो 20% एलिजिबिलिटी है टर्नओवर का, ये तो एक एक रूल सा है कि 100 करोड़ टर्नओवर है तो 20 करोड़ ही इज एलिजिबल, बट यस ओके इज एलिजिबल, बट हैव यू चेक्ड कि उसकी उसमें सैंक्शन लेटर में स्पेसिफिकली मेंशन होता है कि पूरी सेल्स रूट होके आनी चाहिए थ्रू दैट अकाउंट ओनली, कोई डाइवर्जन ऑफ फंड्स नहीं हो, बट वो क्या करते हैं 4 अकाउंट और ओपन कर देते हैं, 20 करोड़ में से 5 करोड़ आपके यहाँ पे, तो दैट उसको आप इनहेरेंट वीकनेस एनपी अकाउंट्स बना सकते हो, और उसके अंदर आपने ये चेक करना है। एक चीज मैं आपको बता दूं, रिमेंबर वन थिंग, सैंक्शन लेटर इज बाइबल फॉर यू, उसको आपने चेक करना है, उसकी कंडीशन देख लो, आपका आधा काम वैसे ही पूरा हो जाएगा। देन मोस्ट इंपॉर्टेंट, स्टॉक एंड रिसीवेबल स्टेटमेंट, कि स्टॉक एंड रिसीवेबल स्टेटमेंट आपके पास रेगुलरली आ भी रही हैं या नहीं दे रही, वेदर इट्स ए लार्ज बोरोअर शॉर्ट बोरोअर्स, उसके बाद डीपी कैलकुलेट यहीं से ही होती है आपको, उसका मार्जिन आपको, अगेन आई एम सेइंग कि उसको आपको चेक करना है डीपी कैलकुलेशन को एज पर आपकी एनपीए, बैंक की पॉलिसी चेक करो, इंटरनल पॉलिसी चेक करो वहां से, उसके बाद आप डीपी खुद कैलकुलेट करो, और जो स्टॉक है ये रिसीवेबल स्टेटमेंट आपको इसके मास्टर डाटा से भी चेक करना है, मास्टर डाटा जो वहां पे है उसमें यस हो जाएगा बट स्टॉक स्टेटमेंट फाइल्स में नहीं मिलेंगी, दैट यू हैव टू चेक। नहीं अगर 180 डेज से अबव वाली उसके थ्रू डीपी चेक करिए तो सीधा आपका एनपी अकाउंट होगा, तो यहाँ पे भी प्रोबेबल फ्रॉड कैसे आएगा, फॉर एग्जांपल उसको आपने चेक करना है टू उसकी पीरियड्स की स्टॉक स्टेटमेंट चेक करनी है, तो चेक करने कई बार कोई ऐसा स्टॉक होगा जो 2-3 उससे टाइम से आपके रेगुलरली चल रहा है, ऑब्सोलीट स्टॉक, या आपको उसको कंपेयर करना है लास्ट फाइनेंशियल से, जो फाइनेंशियल ऑडिटेड फाइनेंशियल्स हैं दैट आर मोर रिलायबल, चाहे करंट के आपके सिग्नेचर्स कर रखे हैं सीए के, नो दैट्स द मोर रिलायबल, जो आपके फाइनेंशियल्स हैं जो अपलोडेड हुए हैं, चाहे आपके आरओसी पे या इनकम टैक्स पे कहीं भी, उससे कंपैरिजन करना है कि लास्ट ईयर में आपकी स्टॉक था 2 करोड़ का बट आप मंथली दिखा रहे हो 5 करोड़ 10 करोड़ 20 करोड़, तो दैट यू हैव टू कंपेयर एंड चेक यूर सेल्फ की डीपी क्या है, दैट्स अ प्रोबेबल फ्रॉड 100% कि फैब्रिकेटेड है आपकी, चाहे स्टॉक है चाहे आपकी डेटर्स है,
वो केयरफुली, अब जैसे सैंक्शन लेटर में आपका मेंशन है कि डेटर्स 90 डेज से बोर नहीं लेने, बट आपके डेटर्स चले आ रहे हैं 2 साल से पुराने 180 डेज से बोर, आपको डिटेल लेनी है, आपको चेक करना है कि फाइनेंशियल में अगर नहीं भी है तो यू कैन आस्क द बैंक ब्रांच मैनेजर की पार्टी को बोलो वो 90 डेज वाले डेटर्स लेके आए, एंड उसको आपको एनालिसिस करना है, दैट यू हैव टू डू उसके अकॉर्डिंगली। इंश्योरेंस है या नहीं है, आपके स्टॉक इंश्योर्ड है, क्रेडिटर लेस है या नहीं ले है। कई लोग कहेंगे सर ये तो हमारी वो क्रेडिटर लेस नहीं करते, निकालो ना आप उसका सर्कुलर निकालो, सेंक्शन लेटर निकालो, आरबीआई के उससे ओवरबुल थोड़ी करोगे। एंड देन आपका जो स्टॉक जो स्टेटमेंट्स हैं, आपकी स्टॉक एंड रिसीवेबल स्टेटमेंट्स हैं, उसको आपने रिव्यू करना है रेगुलरली, आपको रिसीव हो रही है नहीं हो रही, प्लस आपका जो वेरीफाई है उसको करना है कि स्टॉक अंडर प्लेज है, उसके अंदर जो इंश्योरेंस है जो आपने उसका उसको प्लेज किया स्टॉक को, आप उसको टाइम टू टाइम उसको वेरीफाई भी कर रहे हो या नहीं कर रहे, वेदर इट्स अवेलेबल आर नॉट। अगर आपको लगता है कि किसी पार्टी में इश्यूज है तो यू कैन विजिट देयर, आप वहाँ पे विजिट भी कर सकते हो। तो मेजर अगेन आई एम सेइंग, स्टॉक स्टेटमेंट और इसमें डेटर्स में आपके सेंक्शन लेटर में मार्जिन अगर मेंशन है तो मार्जिन लेस किया नहीं करा स्टॉक का या डेटर्स का, क्रेडिटर लेस हुए या नहीं, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगेन आई एम सेइंग दैट वुड बी प्रोबेबल फ्रॉड, 100% इश्यूज मिलेंगे आपको। देन बीजी, अगर कोई बैंक गारंटी या लेटर ऑफ क्रेडिट ओपन है फिजिकल फॉर्म में, अगर उसको आपने स्ट्रक्चर फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो है स्विफ्ट में नहीं ओपन किया तो उसकी इंक्वायरी आपको करनी है। देन कोई फ्रीक्वेंट आपके ट्रांसग्रेशन हैं ऑफ द डिस्क्रिशनरी पावर की, कुछ अगर पावर्स का मिसयूज हो रहा है, अगर उसको वेदर रिपोर्ट किया है या नहीं किया या बिना उसके कर दिया, उसमें भी एक दो इश्यूज हो सकते हैं, जैसे कई बार सिक्योरिटीज को रिलीज कर दिया, अभी सिक्योरिटीज के ऊपर हम आएंगे, विदाउट उसमें कोई रीजंस के आपने रिलीज कर दिया, क्या रीजंस हैं, या मैनेजर ने अपनी पावर उसको बियॉन्ड द पावर कुछ इशू कर दिया, रिपोर्ट नहीं किया, दैट्स ऑल्सो द प्रोबेबल फ्रॉड। एंड देन कुछ जो आपके इसी में ये अलग है कि अगर कोई अनड्यूली अकोमोडेट एनी कस्टमर है, कि अगर कोई कस्टमर्स को अकोमोडेट कर रहे हैं बार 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 बार, अगर उसका अकाउंट इररेगुलर है फिर भी उसको फेवर दिए जा रहे हैं तो व्हाट्स द रीजन, दैट कैन आल्सो बी द फ्रॉड। देन कुछ और केसेस में कि अगर आपको किसी कस्टमर को ओडी दे रहे हैं विदाउट एनी सिक्योरिटी, टेम्पररी ओवरड्राफ्ट दे रहे हैं, वो कहते हैं जी इसके हमारे रिलेशन अच्छे हैं तो इस बेसिस पे दे रहे हैं, बट उसके और भी अकाउंट्स हैं वहाँ पे इश्यूज हैं। तो जैसे कई अकाउंट्स में आप देखोगे लास्ट में क्या होगा, आपको सेविंग अकाउंट में या करंट अकाउंट में ओडी मिल जाएगा, पता चलेगा वो डेबिट एंट्री कर दी लोन अकाउंट से, उसको एनपी से बचाने के लिए, दैट केस ये हाउ टू चेक। या फिर कई बार आपको क्या होता है कि वो आपको एडिशनल लोन प्रोवाइड कर देते हैं डायरेक्टर्स को या किसी को कि आप अपना जो लोन है उसकी रीपेमेंट कर दो, या उसकी मतलब जो इंस्टॉलमेंट है फॉर एनपी ना हो जाए उसको अकाउंट को, तो दैट यू हैव टू चेक, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो टिप्स मैंने बताया रिगार्डिंग द सीसी में, और उसके अलावा एक और भी जो है आपका कि कई बार क्या होगा जैसे आपको जो ट्रांजेक्शन्स हैं लोन्स हो उसको स्प्लिटिंग ऑफ ट्रांजेक्शन कर दी ब्रांच मैनेजर ने कि ताकि रिपोर्ट भी ना कर रहे, तो उसके अकॉर्डिंगली आपको चेक करना है। देन एक जो और है बेसिकली आपको चेक करना है ट्रांजेक्शन अंडर देयर डीओपी विद द पार्टी, कि कोई अगर एग्जिस्टिंग डिफॉल्टर्स है फिर भी उसको फेवर कर रहे हो तो दैट यू हैव टू रिपोर्ट टू द हायर अथॉरिटी, उन्होंने करा है या कोई नेसेसरी क्लीयरेंस लिए है हायर अथॉरिटी से या नहीं। देन अनदर वन इज जो अगर कोई ब्रांच के हेड ऑफिस या टेलीफोन इंस्ट्रक्शन आई हैं या मेल के थ्रू हायर अथॉरिटीज से और विच आर नोट बैक बाई द कन्फर्मेशन रेटिफिकेशन टू द वेरीफाइड ऑडिटर एंड शुड बी रिपोर्टेड, दीज ऑल आर रिगार्डिंग द टर्म लोन। अगेन आई एम सेइंग दीज आर ओनली इंडिकेटिव, आप चेक करना सेंक्शन लेटर से, आपको इश्यूज 100% मिलेंगे, 101% आपको इश्यूज मिलेंगे सीसी लिमिट्स में। मास्टर डाटा से भी चेक कर लेना उसका, उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, डेट कब की है, कब कब उसके इंश्योरेंस आने हैं, आपके क्या इंश्योर्ड जो इंश्योरेंस कवर है या फिर रिन्यूअल्स, उस केस में 100% आपको इश्यूज मिलेंगे। देन कुछ ये जो मैंने इश्यू बताए, ये आपको ये जो इश्यूज है ये सारे के सारे आपको लफार में जो पोटेंशियल रिस्क एरिया है, जैसे फाल्सिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स, कि आपने जो अकाउंट्स हैं उसको फाल्सिफाई कर दिए कुछ, मतलब जो शेल कंपनी, वैसे तो आजकल कह रहे हैं शेल कंपनी होती नहीं उसकी डिफिनेशन नहीं, बट पहले दी थी, तो शेल कंपनीज में या रिलेटेड में कुछ जो फंड्स हैं उसको अप्रोप्रिएट मतलब डाइवर्जन ऑफ फंड्स किया। देन फोर्जरी एंड फैब्रिकेशंस, जैसे मैंने आपको बताया स्टॉक स्टेटमेंट्स हैं या ट्रेड क्रेडिटर्स के डॉक्यूमेंट्स हैं या फिर जो उसमें जो इनकम्प्लीट सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं, तो दीज कुछ फैब्रिकेटेड अकाउंट्स हो जाते हैं आपके, वो आपको चेक करने हैं। देन कुछ जो करंट अकाउंट्स हैं आपके उसको डाइवर्जन ऑफ फंड्स के लिए, देन लिस्ट ऑफ डेटर्स एंड क्रेडिटर्स
वही फोर्जरी या फिर फैब्रिकेटेड है वो आपको चेक करनी है कि राइट ऑफ पार्टीज कुछ रिलेटेड पार्टीज हैं या नहीं है, या फिर फेक एक्सपोर्ट शिपिंग बिल्स हैं, देन ओवर स्टेटमेंट्स ऑफ इनवाइस अमाउंट्स हैं, कुछ आपके ओवर स्टेटेड कर देते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल स्टॉक स्टेटमेंट्स हैं, शिपिंग बिल्स हो गया, टर्नओवर्स, देन रिलेटेड एसोसिएटेड पार्टीज, कई बार आपकी रूट होके आती रहती है टर्नओवर आपकी एसोसिएट कंपनीज से, पता चलेगा 100 करोड़ से ऊपर टर्नओवर, बट रियल में टर्नओवर है ही नहीं उसकी, देन राउंड ट्रिपिंग ऑफ फंड्स. These are some potential risk area. इसके ऊपर आपसे लफार में भी पूछेंगे. Then securities. Securities के ऊपर that's very important part. कि चाहे वो आपकी primary collateral securities हैं, आपको check करना है जो sanction letters में था, उसमें जो pre-sanction है कि वो कहते हैं ये मैं security दे रहा हूँ, या मैं personal guarantee दे रहा हूँ, या मैं अपना house दे रहा हूँ collateral security, तो whether pre-sanction जो है वो चेक किया है या नहीं है, फिर उसके ऊपर मॉर्गेज हुआ है या नहीं हुआ रिगार्डिंग द कंसर्न सिक्योरिटीज के ऊपर, फिर आपको चेक करना है सर्च रिपोर्ट, सरसाई रिपोर्ट से. सरसाई खाली आपकी इमूवेबल से लेनी है, उसमें सरसाइज के ऊपर भी एक हमने अलग से वीडियो बनाया है, वो भी आप चेक कर लेना. तो उसके ऊपर भी चेक करना है कि सारी रिपोर्ट उसमें डिटेल्स मैंशन है सरसाई में या नहीं है. फिर आपको बैंक्स का गाइडलाइंस, हेड ऑफिस वगैरह की जो प्रिकॉशंस वगैरह बताई हुई है वो चेक करनी है. फिर ओल्ड डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है या नहीं है, वेदर पता चले कहीं और से लिया, डुप्लीकेट बनवा के कहीं और से ले लिया, उसके ऊपर मार्क है या नहीं है, सर सही में मार्क है या नहीं है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ये काफी केसेस में मिलेगा आपको, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं मिलेंगे, फोटोकॉपी मिल जाएगी. ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कहाँ है, उसके पास है, क्यों, दैट्स द इशू. बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सिक्योरिटीज के अंदर. देन उसके बाद जो आपको चेक करना है कि कुछ इंडिपेंडेंट इंक्वायरीज कि जो उसकी ओनरशिप की मार्केट वैल्यू वगैरह है, कि आपकी अगर एनपी हो गया वंस इन ए 3 इयर्स आपको उसकी वैल्यूएशन करवानी है, फिर उसी के अकॉर्डिंगली आपने उसकी क्लासिफिकेशन करनी है, या फिर ड्यूरिंग द ईयर अगर आपके 3 to 6 मंथ जैसे कोई रिकवरी नहीं आ रही तो उसको वेरीफाई किया है, फिजिकल वेरीफाई या नहीं किया, या उसकी मार्केट वैल्यू इरोजन इन द वैल्यू ऑफ सिक्योरिटीज हुआ है या नहीं हुआ, इंश्योरेंस कवर है या नहीं है, कहीं इंश्योरेंस कवर लैप्स हो गया है तो दोबारा करवाया है तो कुछ डेबिट किया नहीं किया, क्रॉस चेक इसको आप कर सकते हो पार्टनरशिप डीड से या बोर्ड रेजोल्यूशन कंपनी के नाम से है. तो दिस इज समथिंग अबाउट द सिक्योरिटीज, इसके ऊपर पूरा डिटेल डिस्कस कर रहे हैं, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ दीज आर सम टिप्स फॉर द ऑडिटर टू आइडेंटिफाई फ्रॉड्स. इसमें कुछ पोटेंशियल रिस्क है, देन कुछ अगेंस्ट है लोन्स अगेंस्ट डिपोजिट्स, कि डिपोजिट्स के अगेंस्ट हम लोन्स लेते हैं तो उस केसेस में आपको चेक करना है कि लोन्स अगेंस्ट जो अगर कोई लार्ज अमाउंट है डिपोजिट्स वगैरह का, तो उस केस में डिपोजिट रिपोर्ट्स वगैरह आपको चेक करनी है एज ए ऑडिटर्स. तो उस केस में अगर कोई इंस्टीट्यूशन या उसके नाम से है तो उसमें सिग्नेचर रख सकता, तो ये लोन्स अगेंस्ट डिपोजिट में बहुत ही ज्यादा इश्यूज नहीं मिलेंगे. बट यस, गोल्ड लोन में काफी क्वेरीज आई थी, गोल्ड लोन में फोन्स भी आए थे काफी सारे, तो गोल्ड लोन के केसेस में आपको केयरफुली चेक करने हैं कि आपको चेक करने हैं जो गोल्ड लोन क्लोज डॉक्यूमेंट्स हैं उसको आप रैंडमली बेसिस पे चेक करना है कि सेम बोरोअर को रिपीटेडली आप गोल्ड उस पर लोन दे रहे हो उसी सेम सेट ऑफ ऑर्नामेंट्स के ऊपर, वो चेक करना है, उसकी आपको क्वेश्चनिंग करनी है ब्रांच मैनेजर से. देन जो अगर गोल्ड लोन है कि अगर सिंगल नेम से है उसके काफी सारे, तो उसकी आपको वेरिफिकेशन करवानी है सेकंड वैल्यूअर से. आप कह सकते हो कि ये काफी टाइम से एक ही नाम से आउटस्टैंडिंग चल रही है, तो उसकी सेकंड वैल्यूअर से वैल्यूएशन करवाओ, या फिर कोई सेम डिस्क्रिप्शन कि पता चले ये हुआ हार के बेसिस वो कुछ ऐसे उसमें मेंशन कर रखे हैं, सेम ऑर्नामेंट बेसिस पे कई लोगों के लोन चल रहे हैं, तो भी आप सेकेंड वैल्यूएशन के लिए आप रिकमेंड कर सकते हो. या फिर अगर कोई जैसे लिमिट वगैरह ले रखी है गोल्ड लोन के ऊपर, या फिर उसमें डीपी नहीं है, या फिर उसकी आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी उसके बेसिस पे नहीं है, कम हो गए, उस केस में भी आप उसको मेंशन कर सकते हो रिगार्डिंग द गोल्ड लोन. फिर कुछ और है आपके बिल्स फाइनेंस के ऊपर, बिल फाइनेंस के ऊपर में भी कि अगर आपको लगता है कि कुछ एबनॉर्मल डिले है इन रियलाइजेशन ऑफ बिल्स, चेक परचेज डिस्काउंटेड, तो उस केस में एज ए ऑडिटर वी शुड वेरीफाई परचेज डिस्काउंट ऑफ बिल, चेक वगैरह, डेट ऑफ रियलाइजेशन, कि ये कुछ एकमुनेटिव नेचर के तो नहीं है. देन अगर कोई चेक बिल जो आपके सिस्टर कंसर्न वगैरह में एसोसिएटेड रिलेटेड पार्टी में, तो उस केस में क्या उसका जेन्युइननेस क्या है, फिर प्लेस ऑफ ड्राइव ब्रांच वगैरह, वो सच ट्रांजेक्शन शैल बी प्रूव्ड एंड रिपोर्टेड. एंड देन एक और जो है परचेज चेक जो है विद सिक्वेंशियल सीरियल नंबर, ऑडिटर शुड
suspect the transaction and through probe and reports and finding, then जो long outstanding है in land documentary purchased में, उस cases में आपको उसकी lorry receipts जो है उसकी genuineness check करनी है. फिर एक जो आपके usance bill discounted है, उस केस में भी अपने आपको ऑडिटर को उसकी जेन्युइननेस के ऊपर, जो उसकी रिपोर्ट्स हैं, पे बिल हुंडी, उसके ऊपर चेक करना है. फिर कुछ अदर लोन्स हैं, जैसे कुछ फॉर एग्जांपल लोन्स अगेंस्ट एफडी है, या फिर डीमैट्स अकाउंट है, शेयर्स वगैरह है, तो उस केस में आपको चेक करना है जो लीन नोटिफिकेशन है. एक तो आपको जो डीमैट्स के फॉर्मेट है या उस पे या उसके अकाउंट्स के ऊपर लीन नोटिफिकेशन अवेलेबल है या नहीं है, सिक्योरिटी क्रिएशन कंप्लीट हो गया या नहीं हो गया. देन मोर्गेज, अगर कुछ और अकाउंट्स में अगर आप लोन्स वगैरह प्रोवाइड करते हो तो मोर्गेज वगैरह है इमूवेबल प्रॉपर्टीज के ऊपर बिफोर डिसबर्समेंट. देन उसके बाद आपको चेक करना है कि पीरियोडिक इंस्पेक्शन हो रही है या नहीं हो रही सिक्योरिटीज की, लोन्स वगैरह की, तो ऑल दीज आर देयर. देन डिपॉजिट्स, डिपॉजिट्स के ऊपर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. जैसे डिपॉजिट्स में आपको चेक करना है कि केवाईसी एएमएल अकाउंट तो देखना ही होते हैं ब्रांच मैनेजर को, न्यू अकाउंट्स को. फिर जो डोरमेंट अकाउंट्स हैं, डोरमेंट अकाउंट्स का चेक करना है कि कई बार क्या होगा, आपको लिस्ट लेंगे लास्ट ईयर की डोरमेंट की, इस साल ऑपरेटिव हो गए तो आपको उसमें काफी सारी ट्रांजेक्शन्स हैं, तो दैट यू हैव टू चेक. उसकी स्क्रूटनी करनी है, क्योंकि उस केस में ब्रांच मैनेजर वेरीफाई करता है उसके डिपॉजिट या विड्रॉल्स को, सिग्नेचर भी उनके पास कस्टडी में होते हैं, तो डोरमेंट अकाउंट्स की डिटेल आपको चेक करनी है. अगर किसी में, अगर आपको लगता है किसी मंथ में या कभी बहुत सारे अकाउंट्स ओपन हो रहे हैं या बहुत सारे क्लोज हो गए एंड या किसी अकाउंट्स में बहुत सारी ट्रांजेक्शन्स हो रही हैं, तो उसको आपने चेक करना है. या फिर जो न्यूली ओपन अकाउंट्स का तो मैंने बता दिया, ब्रांच मैनेजर ड्यूटीज होती है वो चेक कर रहे हैं. रैंडमली आप भी चेक कर सकते हो कोई डुप्लीकेट डिपॉजिट रिसिप्ट हैं, डिपॉजिट रिसिप्ट इशू हो रही है या री इशू हो रही है, या उसका क्या आपने रजिस्टर मेंटेन करा है या उसके अकाउंट्स में मेंशन है, तो ये सब एज ए डिपॉजिट आप चेक कर सकते हो रिगार्डिंग द डिपॉजिट्स में कि पोटेंशियल फ्रॉड्स. फिर कैश, कैश के ऊपर तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि कैश जो है इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कैश शुड बी इन टू द ज्वाइंट कस्टडी, आपकी ज्वाइंट कस्टडी और साथ साथ रोटेशंस में होना चाहिए. या फिर कुछ डिस्क्रिपेंसी है कैश की, उसमें भी एक रिपोर्टिंग है कि इतने अमाउंट तक आपको इमीडिएटली एक्शन लेना है, उससे अबव आपको फिर अपना हेड ऑफिस में, फिर आरबीआई में, फिर पुलिस को आपको बताना है, तो उसके अकॉर्डिंगली आपको जो आपको साथ साथ ये भी चेक करना है कि कुछ कैश डिलीवर है आपका अगेंस्ट स्टाफ सिग्नेचर इन थर्ड पार्टी अकाउंट, तो उसकी भी डिटेल आप रैंडमली चेक कर सकते हो. आल्सो जो कैशियर है, कहीं वो इंडल्ज है इनटू द गिविंग कैश इंट्राडे ऑफ द कस्टमर, उसकी प्रैक्टिस में है या नहीं, कि जैसे कहीं ब्रांच वन के बाद कोई आ जाता है ले जाओ रिलेशनशिप बनाते हैं, तो दैट आल्सो यू हैव टू चेक इन डिटेल्स. देन रिपोर्टिंग इन लफार, जो लफार में मैंने आपको बताया था, ये तो कुछ टिप्स थे. लफार के ऊपर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि कोई फ्रॉड डिटेक्शन है क्या, क्लासिफाइड आरबीआई को रिपोर्ट हुआ है या नहीं हुआ, उसको आप एमआरएल में डिटेल ले सकते हो. देन वेदर एनी सस्पेक्टेड फ्रॉड केस जो है, उस केस में आपके कमेंट्स हैं. फिर ये ऑनलाइन जो कुछ ऑनलाइन कंप्लेंट्स भी चेक कर सकते हो कि कोई ऑनलाइन कंप्लेंट है या ऑफलाइन कंप्लेंट्स है, उस केस में भी पता चल जाएगा क्या फ्रॉड है. हो सकता है किसी अकाउंट में बहुत अमाउंट रिपोर्ट हो, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वो पीछे मिस हो गया. यू शुड आस्क द ऑनलाइन कंप्लेंट रजिस्टर्ड, या ऑनलाइन या ऑफलाइन कंप्लेंट रजिस्टर्ड, किसी कस्टमर्स की कोई कंप्लेंट आई है, कुछ इश्यूज हैं आजकल, जैसे फ्रॉड्स ऑनलाइन काफी सारे हो रहे हैं, तो उस केस में भी यू हैव टू चेक कि ये इश्यूज आया है या नहीं आया. देन जो भी हमने डिस्कस किया था कि रिगार्डिंग द पोटेंशियल रिस्क एरिया था, फैल्सिफिकेशन ऑफ अकाउंट, फोर्जरी एंड फैब्रिकेशन, यूज ऑफ करंट अकाउंट, लिस्ट ऑफ डेटर्स क्रेडिटर्स, उसके ऊपर भी आपको यहाँ पे रिपोर्ट करना है. देन अर्ली वार्निंग सिग्नल्स का, उसके ऊपर भी आपको मेंशन करना है कि यस बैंक्स उसको कर रहा है अकोमोडेट अर्ली वार्निंग सिग्नल्स के, नहीं कर रहा, तो उस केस में भी आप मेंशन कर सकते हो. इसके अलावा भी कोई और मैटर लगता है आपको, विच आर एज ए ब्रांच ऑडिटर, इफ मतलब वुड यू लाइक टू ब्रिंग द नोटिस ऑफ द मैनेजमेंट और द सेंट्रल स्टेचुअरी ऑडिटर, तो वो भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हो रिगार्डिंग द बैंक ब्रांच ऑडिट. सो दीज आर सम टिप्स फॉर आइडेंटिफाई एज द बैंक ब्रांच ऑडिटर, जिसमें हम फ्रॉड आइडेंटिफाई कर सकते हैं. बट दीज आर ओनली सम लिस्ट, इसमें मैं ये नहीं कह सकता कि सारी की सारी डिटेल्स हैं, बट यस few tips are there that you can use and which are useful for the bank branch auditor. So if you have any query Nandita ji, then you can discuss.
No, sir, thank you so much for such a wonderful presentation, and I hope that it is very beneficial for all the users. And for any further query, you can mention them on the comment section. We will reply you as soon as it will be possible. And it's my request to all of you that please like the video, share it with your maximum friends so that they can also get the benefit through it. Thank you so much for joining. Thank you very much. And my request to all of you, this is not only for the bank branch statutory auditor. This is also more useful for the bank branch concurrent auditors. Concurrent auditors ke liye, Nandita ji, to aap bhi concurrent auditor ho, to aapke liye bhi kafi useful hai. Ki aap isko check kar sakte ho into the different branches mein, jahan jahan bhi aap audit karte ho, unke liye bhi utna hi important hai, jitna bank branch statutory auditor ke liye hoga. Kyunki statutory auditor ke liye to kam time hota hai, but concurrent auditor ke liye sufficient time hai, they can check on routine basis ki ye sab incorporate hai ya nahi hai, kya suspicious hai, kahan issues hai, that you can also do. So once again, my sincere thanks to team CS Sansar for giving me the opportunity, and bye bye, take care.